बताइए ना क्या हो गया। चलिए ना इन सब बनाइए कोई नहीं सीढ़ी को पीछे बिना की करें सीढ़ी को पिछवा खाना खाएगा ना महीना लग दोपहर में खाना दोपहर में जब खाए बैठो ना एक कवर जैसे लगा के जब सोचा शुरू कर दो पहला नंबर एकदम ठंडा सीधा एकदम ठंडा हुआ मिला है खा बिहार में लेकिन कौन खावा सब्जी में तो वही खराब हुआ सब्जी में बनाई सब्जी बनो ठंडा मत लीजिए सब्जी में मसाला दिया है ज्यादा